नमस्कार दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक मल्टीपल की यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि अगर हमारा एलईडी टीवी हो या एलसीडी टीवी हो, उसका पावर सप्लाई सेक्शन में ख़राबी हो जाए। पावर सप्लाई में जो हमारा मॉसफेट लगा होता है, आईसी लगा होता है, ट्रांजिस्टर लगा होता है, जैसे ये हमारा मॉसफेट ख़राब हो गया है, ठीक है, या यहाँ पे ट्रांजिस्टर हो या पे आईसी हो, तो हमारा जो ख़राब हो जाता है, तो उसके जगह पे हम क्या चीज़ लगाएं कि हमारा पावर सप्लाई ओके हो जाए। ठीक है, हम कौन सा जुगाड़ करें कि हमारा पावर सप्लाई ओके हो जाए कम खर्च में। क्योंकि पावर सप्लाई हमारा ख़राब होगा तो आउटपुट सेक्शन में हमको कोई भी वोल्टेज नहीं आएंगे। आउटपुट सेक्शन में अगर वोल्टेज नहीं आएंगे तो हमारा टीवी जाहिर सी बात है ऑन ही नहीं होगा। तो आज का वीडियो बनाने का हमारा यही मकसद है कि जब हमारा पावर सप्लाई ख़राब हो जाता है तो मार्केट में आप देखेंगे कि हमको ईजिली ये मिलता है STR मॉड्यूल। इसका नंबर है CA888। ठीक है, आप देख सकते हैं। इसको हम इसमें कैसे अप्लाई करें कि हमारा आउटपुट वोल्टेज यहाँ पे 12 वोल्ट आ जाए। इसमें देखिए, आप देखिए 5 वायर है। इसका वीडियो बहुत यूट्यूब पे बना होगा, लेकिन इसको लगाने से पहले हमको क्या क्या सावधानी रखनी है, आइए हम ये जानते हैं। ठीक है, तो इसको अप्लाई करने से पहले यहाँ पे जो मॉसफेट लगा रहता है इसको बाहर निकाल लेना है। फिर आप यहाँ पे देखेंगे PWM IC 6 लग का लगा होता है, जो मॉसफेट के गेट को कंट्रोल करता है। ठीक है, देखिए हमारा AIC था जिसको मैंने बाहर निकाल लिया है पहले से। ठीक है, 6 लेग का IC है हमारा, इसको मैंने बाहर निकाल लिया है। यहाँ से आप देखेंगे यहाँ से IC निकाला हुआ है और यहाँ से मैंने मॉसफेट को भी निकाल लिया है। अब इसको लगाने से पहले हमको इस मेन फिल्टर पे 300 प्लस वोल्ट आना चाहिए। ठीक है, 300 प्लस वोल्ट, 280 से 300 प्लस वोल्ट हमको यहाँ पे वोल्टेज मिलना चाहिए। जैसे हम इसको सप्लाई देंगे तो हमको यहाँ पे 300 वोल्ट मिलना चाहिए। अगर 300 वोल्ट नहीं मिल रहा है तो क्या खराबी होगा, फ्यूज होगा। फ्यूज के बाद एक लाइन फिल्टर होता है, ये ख़राब होगा। फिर डायरेक्ट फिर देखिए एक ब्रिज रेक्टिफायर आता है 4 लेग का। देखिए ब्रिज रेक्टिफायर है, यहाँ पे AC इनपुट हुआ, यहाँ से DC निकला। ठीक है, फिर एक लेग यहाँ माइनस पे रहेगा, फिर ये इसका प्लस इसके प्लस पे रहेगा कैपेसिटर के। तो आइए हम देखते हैं यहाँ पे हमको 300 वोल्ट मिलता है या नहीं। तो मैं इसको सप्लाई देने जा रहा हूँ। तो मैंने सप्लाई दे दिया है। अब मैं इसका वोल्टेज आपको चेक करके दिखाता हूँ। मीटर पे आप ध्यान दीजिए, मैंने DC रेंज पे रख लिया है। ठीक है, देखिए DC रेंज पे रख लिया है। मीटर पे आप ध्यान दीजिए, मैंने नेगेटिव यहाँ से लिया है, पॉजिटिव देखिए यहाँ पे। देखिए 306 वोल्ट आ रहे हैं। ठीक है, 304, 5, 6 वोल्ट आ रहे हैं हमको यहाँ पे। तो हमारा यहाँ तक सप्लाई बिल्कुल ओके है। अब मैं सप्लाई को बाहर निकाल रहा हूँ। आप तुरंत इसको न लगाएं, लाइन से बाहर निकाल के पहले आप कैपेसिटर को डिस्चार्ज कर लीजिए। अभी डिस्चार्ज हो रहा है मेरा कैपेसिटर। देखिए मेरा कैपेसिटर डिस्चार्ज हो गया है, मेरा मेन फिल्टर डिस्चार्ज हो गया है। अब मैं इसको लगाऊंगा। ठीक है, तो देखिए इसका जो ब्लैक वायर है एक कैपेसिटर के माइनस पे लगेगा। ठीक है, तो मैं इसको माइनस पे लगा देता हूँ। इसका ब्लैक वायर कैपेसिटर के माइनस पे लग गया है। अब इसका जो ग्रीन वायर है एक कैपेसिटर के प्लस पे लगेगा। ठीक है, तो आप देखिए
ब्लैक वायर मैंने कैपेसिटर के माइनस पे लगा दिया, जो मेन फिल्टर होता है हमारा, और जो हमारा ग्रीन वायर है वो कैपेसिटर के प्लस पे मैंने लगाया, जहाँ पे हमको 300 वोल्ट मिलता है। ठीक है। और हमारा जो येलो वायर है, ये हमारा जो ड्रेन पिन होता है, जो हमारा पहले वाइंडिंग, जो देखिए हमारा ये एसएमपीएस ट्रांसफार्मर है, इसके प्राइमरी में देखेंगे तो हमारा ये जो दो लेग है, ठीक है, इसको हम स्विचिंग बोलते हैं, स्विचिंग बाइंडिंग। ठीक है। और जो हमारा ये प्राइमरी सेक्शन में और दो निकले हैं, इसको हम एसटीआर पावर सप्लाई बोलते हैं। ठीक है, जो एसटीआर को सप्लाई देने का काम करता है। ठीक है। तो आइए इस येलो वायर को हम यहाँ पे ड्रेन पे लगा देते हैं। यहाँ पे जो एसएमपीएस ट्रांसफार्मर है, इसके पहले नंबर पे हमको 300 वोल्ट मिलेगा, फिर बाइंडिंग से दूसरे कोर पे हमको ये पिन लगाना है, जो कि हमारा पिन यहाँ पे मिला है। ठीक है। देखिए मॉसफेट का ये ड्रेन पिन है, ये ड्रेन पिन है, बीच वाला पिन ड्रेन होता है। ठीक है। तो मैंने ड्रेन पे इसको लगा दिया। ठीक है। अब बचा मेरा दो वायर, एक रेड वायर है, एक वाइट वायर। तो जो वाइट वायर है, हम जो हमारा देखिए ऑप्टो कपलर है, ऑप्टो कपलर के पिन नंबर 4 पे लगाएंगे। जो हमारा पिन नंबर 4 है वो किसी भी ट्रैक से जुड़ा नहीं रहना चाहिए। ठीक है। तो मैं उस पिन को पहले से ही ऑलरेडी कट कर दिया हूँ। ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे तो मैंने ऑलरेडी कट कर दिया है। तो इस वाइट वाले वायर को मैं ऑप्टो कपलर के पिन नंबर 4 से लगा देता हूँ। ये जो ग्रीन वाला वायर होता है, इसका काम क्या होता है, जब इसको हम प्लस 300 वोल्ट देंगे तो एसटीआर को स्टार्टअप वोल्टेज मिल जाएगा। ठीक है, स्टार्टअप सप्लाई। जैसे ही स्टार्टअप सप्लाई मिलेगा, जो हमारा ये एसएमपीएस ट्रांसफार्मर है, इसमें देखिए दो कोर होते हैं, एक हमारा स्विचिंग कोर होता है, एक हमारा एसटीआर पावर सप्लाई कोर होता है। ठीक है। तो हम इस एसटीआर को कंटिन्यू सप्लाई देने के लिए यहाँ पे देखेंगे एक डायोड रहता है, वहाँ पे हमको 18 वोल्ट मिलता है। ठीक है। इसके कैथोड पिन पे हमको ये लगाना है। ठीक है। देखिए यहाँ पे हमको 10 से 18 वोल्ट तक आते हैं, जो कि हमारे एसटीआर को कंटिन्यू सप्लाई देता है। ठीक है। तो हम इस रेड वाले वायर को यहाँ पे लगा देते हैं। ये सप्लाई आएगा कब, जब हमारा ग्रीन वाला वायर लगा रहेगा तब, जब इसको स्टार्टअप वोल्टेज मिलेगा तब। ठीक है। तो देखिए मेरा ये लग गया है। अब मैं आपको फिर से एक बार बता देता हूँ। ब्लैक वाला वायर कैपेसिटर के माइनस पे, ग्रीन वाला वायर इस कैपेसिटर के प्लस पे, 300 वोल्ट जहाँ पे आता है उसके प्लस पे हमने दिया है। येलो वाला वायर हमने मॉसफेट के ड्रेन पे, जहाँ पे ड्रेन पिन लगा रहता है वहाँ पे। रेड वाला वायर जो हमारा इसको वीसीसी वोल्ट देता है, एसटीआर को वीसीसी वोल्ट। येलो वाला वायर वहाँ पे लगाता है जहाँ पे 18 वोल्ट मिलता है। ठीक है। और वाइट वाला वायर हमारा ये जो ऑप्टो कपलर है, उसके पिन नंबर 4 पे। और एक बात मैं आपको और बताना चाहता हूँ, ये मॉड्यूल कब काम करेगा, जब आपका जो फीडबैक सेक्शन है, जब ये ओके रहेगा तभी ये काम करेगा। अगर आपका फीडबैक सेक्शन ख़राब है तो हमको यहाँ पे 12 वोल्ट नहीं मिलेगा। तो आइए चेक करते हैं कि हमारा फीडबैक सेक्शन ख़राब है या सही है। तो चलिए मैं इसको ऑन करके आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे सप्लाई चेक करके। तो मैं ऑन कर रहा हूँ, मैंने ऑन कर दिया। अब देखिए मैं यहाँ पे ग्राउंड लेता हूँ और यहाँ पे मैं 12 वोल्ट चेक करता हूँ मेरा आया कि नहीं। तो देखिए 11.6 वोल्ट हमारा पावर सप्लाई है, बिल्कुल ओके हो गया है और हमारा टीवी ओके कंडीशन में हो गया है। ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद।